A very good morning to all students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 12 business studies. As you know very well, in the last few videos we discussed the first chapter of part A of business studies, that is nature and significance of management. In this chapter, first of all, we discussed a very important theoretical topic, that is what is management, what are the traditional and modern concept of management, as well as what are the traditional modern concept of management, what are the feature of management, what are the advantage of management, as well as the levels of management. And we can see that there are basically three levels of management: top level, middle level and supervisory level. Thereafter we discussed a very important topic, that is the nature of management. And we can see that there are basically three nature of management. If we are talking about the management as a science, and we can find that management is not a pure science, it is an inexact science or a social science. Whereas if we are talking about the management as an art, so we can find that all the feature of the art will be present in the feature of the management. That's why management will be taken as the pure art. And if we are talking about the management as a profession, so we find that management is not a pure profession, it is not a full profession. But after some year, we can find that management is a full-fledged profession. Because of most of the feature of the profession are not present in the management, but it is likely to expect in future year, in after some time, all the feature of the profession will be present in the feature of management. So after discussing a lots of theoretical topics and very important topic of the nature and significance of the management, let's we discuss the next topic of this chapter, that is the function of management. If we are talking about the function of management, so we can say that the management function can be classified into the five categories, or in other words, we can say that the management function can be applied by the any organization in the five steps. इट मीन्स अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को मैनेजमेंट करना है तो बेसिकली मैनेजमेंट करने के लिए उसके बेसिकली पांच स्टेप्स डिसाइड किए गए हैं. यानी इफ़ यू वांट टू मैनेज द एनी थिंग्स, सो यू हैव अ फाइव वेपन, इफ़ यू हैव अ फाइव स्टेप्स बाय विच यू कैन ईजली मैनेज ऑल द थिंग्स एंड अचीव अ प्री डिटरमाइंड गोल. सो वॉट इज फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट? द प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट, बिकॉज मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस, इन्वॉल्व्स प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, staffing, directing and controlling the activities of individual to achieve predetermined goal. Yani management ek aisa process hai jisme hum plan karte hain. It means what to do, how to do, when to do, by whom to do, and thereafter we are organize the activities, human resource ko organize karna, physical resource ko organize karna aur financial resources ko organize karna, and thereafter staffing means recruit the right person at the right job at the right time. यानि staffing is a process जिसमें हम लोग क्या करते हैं, सही काम के लिए सही व्यक्ति को और सही time पर उसको appoint करते हैं. And the directing means to with the use of the different directing techniques like a communication, like a leadership, like a communication as well as supervision, we can direct the peoples. And directing function के बेसिस पे मैनेजमेंट क्या करता है, अपने सुपरवाइजर्स को, अपने सबऑर्डिनेट्स को डायरेक्ट करता है कि आपको काम कैसे करना है. और उसके लिए कई टेक्निक्स, कई एलिमेंट्स को यूज़ करता है, जैसे कम्युनिकेशन स्किल को यूज़ करता है, मोटिवेशन फैक्टर्स को यूज़ करता है, सुपरवाइज करता है, लीडरशिप क्वालिटी को यूज़ करता है. एंड द कंट्रोलिंग मीन्स इफ ऑल द थिंग्स आर इन द प्री डिटरमाइंड वे, सो कोई कंट्रोलिंग की ज़रूरत नहीं होती है. बट अगर कोई भी काम प्री डिटरमाइंड ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग नहीं हो रहा है, प्री डिटरमाइंड स्टेप्स के अकॉर्डिंग नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर कंट्रोलिंग की ज़रूरत पड़ती है. कंट्रोलिंग मीन्स कह सकते हैं बेसिकली कि कंट्रोलिंग इज अ स्टेप्स, विद द हेल्प ऑफ कंट्रोलिंग कंपनी कैन एस्टेब्लिश द कंट्रोल ओवर द ऑल द सोर्सेज ऑफ द बिजनेस, दैट इज़ अ ह्यूमन रिसोर्स, फिजिकल रिसोर्स एंड फाइनेंशियल रिसोर्सेज. और ये सारा फंक्शन क्यों किया जाता है? विद द हेल्प ऑफ ऑल द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट वी कैन अचीव द प्री डिटरमाइंड गोल. यानी जो हमारा जो पहले से डिटरमाइंड गोल है, उस गोल को अचीव करने के लिए वी फॉलो द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट
firstly we plan, thereafter we organize, thereafter we staff, thereafter we direct, and thereafter at the last we control over the all the activities of individual to achieve the predetermined goal. यानी हम पूरी activities को क्या करते हैं, plan करते हैं, उसके according organize करते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंग स्टाफ करते हैं, फिर डायरेक्टिंग करते हैं, एंड एट लास्ट हम कंट्रोलिंग करते हैं ताकि हम अपने प्री डिटरमाइंड गोल्स को अचीव कर सकें. सो इन शॉर्ट वन बाय वन वी डिस्कस्ड व्हाट इज़ प्लानिंग, व्हाट इज़ ऑर्गेनाइजिंग, व्हाट इज़ स्टाफिंग, व्हाट इज़ डायरेक्टिंग एंड व्हाट इज़ कंट्रोलिंग. सो लेट वी डिस्कस इट. द फर्स्ट स्टेप्स ऑफ द मैनेजमेंट इज द प्लानिंग. सो व्हाट इज़ प्लानिंग? Planning is a process of deciding in advance what is to be done, when, how and by whom. Yani planning aisa process hai jisse hum advance mein decide karte hain, yani ki kaam hone se pehle ye decide karte hain, kaam ko perform karne se pehle ye decide karte hain ki what is to be done, kya karna hai, when kab karna hai, how matlab kaise karna hai, by whom matlab kaun karega. It means planning ek aisa process hai jisme hum kisi kaam ko firstly decide karte hain ki us kaam ko जो हमें ऑब्जेक्टिव अचीव करना है उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है, कौन करे. इट मींस इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द प्लानिंग, सो इट ब्रिज द गैप्स बिटवीन द प्रेजेंट एंड फ्यूचर पोजीशन. यानी कि विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग हम प्रेजेंट और फ्यूचर के बीच में जो गैप है, जो बीच में टाइम इंटरवल है, उनके बीच में एक ब्रिज, जो उनके बीच में गैप है उसके बीच में एक ब्रिज का काम करते हैं. यानी कि हम प्रेजेंट सिचुएशन में ये डिसाइड करते हैं कि हमें क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, कौन करेगा, जिससे हम फ्यूचर का एस्टिमेशन करते हैं. और क्यों करते हैं? दैट द मैनेजमेंट वांट्स टू अचीव. यानी मैनेजमेंट ये क्यों करता है? ताकि वो कुछ ना कुछ अचीव कर सकता है. यानी अचीव करने का मतलब यहाँ सेंस इससे है कि प्री डिटरमाइंड गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव. सो इन शॉर्ट वी कैन से दैट प्लानिंग इज़ द प्रोसेस ऑफ डिसाइडिंग इन एडवांस What is to be done? क्या करना है, when, कब करना है, how, कैसे करना है, by whom, मतलब कौन करेगा. And basically it bridges the gap between the present and future position. और ये present and future position के बीच का जो gap है उसको क्या करता है, fill करता है, ताकि present के साथ साथ हम future के साथ future की चीज़ों को पहले से क्या कर सकें, easily renovate कर सकें, उनके बीच में जो gap है उस gap को fill कर सकें, ताकि हम अपने प्री डिटरमाइंड ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकें. प्लानिंग में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इट कैन नॉट प्रिवेंट प्रॉब्लम. याद रखिएगा कि कैन नॉट प्रिवेंट प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम्स को रोकता नहीं है, बट कैन प्रिडिक्ट देम. लेकिन हाँ, उनको प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि फ्यूचर में आपको किसी एक्टिविटी को करने में क्या प्रॉब्लम आएंगे, एंड रिड्यूस देयर नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस. और हम उसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस को कम कर सकते हैं. जैसे बेसिकली फ्यूचर में वी एस्टिमेट डेट कि मैं जो बिज़नेस कर रहा हूँ उसमें मुझे लॉस हो सकता है, तो मुझे फ्यूचर में दिख रहा है कि मेरे सामने प्रॉब्लम क्या है, बट हम उस प्रॉब्लम को कम ख़त्म नहीं कर सकते, इग्नोर नहीं कर सकते. लेकिन हाँ, प्रिडिक्ट कर सकते हैं व्हाट इज़ एक्चुअल प्रॉब्लम, और उसके जो नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस हैं हमारे बिज़नेस पे, जो उसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस पड़ेंगे, हम उसको रिड्यूस कर सकते हैं. सो इन शॉर्ट वी कैन से दैट प्लानिंग इज़ अ प्रोसेस deciding in advance what is to be done, when, how and by whom. It bridges the gap between present and future position that the management wants to achieve. As well, very important line, it cannot prevent problem. यानी planning की हेल्प से हम problem को prevent नहीं कर सकते, but can predict them. हम उसको अनुमान लगा सकते हैं, उसका prediction कर सकते हैं, और उसके negative consequences को कम किया जा सकता है. So I hope it is clear for you what is planning. The next step of the management is the organizing. What is organizing? Let's we discuss it. Simply way, you know very well, किसी काम को करने के लिए we have a three things. We have a three resources. Men, money, material. Without men, that is a human resources, we cannot produce anything. हम कोई भी चीज़ produce नहीं कर सकते. We cannot. Why? Because human resource का होना बहुत ज़रूरी. That is a man. Money is a financial resources. And if you are talking about the machinery, so it is a physical resources. So, किसी भी काम को perform करने के लिए we have a three things, we have a three resources, that is a human resource, financial resource and physical resource. So, with the help of organizing process, we organize all the three resources
फॉर अचीविंग अ प्रीडिटरमाइंड गोल, यानी जो हमने गोल अचीव करना है उस गोल को अचीव करने के लिए हमें रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेगी और इन रिसोर्सेज को अवेलेबल कराना इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजिंग. बेसिकली ऑर्गेनाइजिंग जो सेंस है वो ऑर्गेनाइजेशन से होता है. ऑर्गेनाइजेशन मीन्स व्हेन टू और मोर देन टू पीपल आर वर्किंग टुगेदर फॉर अचीविंग अ कॉमन गोल. यानी एक ऑर्गेनाइजेशन में दो या दो से अधिक लोग मिलकर काम करते हैं और जिनका गोल कॉमन होता है. इज दैट क्लियर? तो ऑर्गेनाइजिंग एक प्रोसेस है, ऑर्गेनाइजेशन का एक ऑर्गेनाइजिंग प्रोसेस है जिसमें हम ऑर्गेनाइजेशन का निर्माण करते हैं. यानी ऑर्गेनाइजिंग इज अ प्रोसेस बाय विच वी क्रिएट अ ऑर्गेनाइजेशन. इट इज़ वेरी क्लियर अबाउट इट. ऑर्गेनाइजेशन मीन्स व्हेन टू और मोर देन टू पीपल आर वर्किंग टुगेदर फॉर अचीविंग अ कॉमन गोल. और ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करने के लिए वी टेक द सेकेंड स्टेप ऑफ द मैनेजमेंट दैट इज ऑर्गेनाइजिंग. यानी विद द हेल्प ऑफ ऑर्गेनाइजिंग वी कैन क्रिएट अ ऑर्गेनाइजेशन. अब ऑर्गेनाइजेशन के लिए हमें क्या चाहिए? ह्यूमन रिसोर्स चाहिए, फाइनेंशियल रिसोर्स चाहिए, फिजिकल रिसोर्स चाहिए. बट उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है ह्यूमन रिसोर्स, बिकॉज ह्यूमन रिसोर्स में हम ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करते हैं. दैट्स वाई ऑर्गेनाइजिंग एक ऐसा प्रोसेस है, दैट इज ऑर्गेनाइजिंग इज अ प्रोसेस ऑफ असाइनिंग ड्यूटी. यानी यहाँ हम ह्यूमन रिसोर्सेज को उनकी ड्यूटीज असाइन करते हैं, टास्क को ग्रुप करना दैट इज अ ग्रुपिंग टास्क, एस्टैब्लिशिंग अथॉरिटी एंड एलोकेटिंग रिसोर्सेज रिक्वायर्ड टू कैरी आउट अ स्पेसिफिक प्लान. यानी ऑर्गेनाइजिंग एक प्रोसेस है बाई विच वी क्रिएट द ऑर्गेनाइजेशन इन विच वी असाइन द ड्यूटीज, ग्रुपिंग टास्क, एस्टैब्लिशिंग अथॉरिटी एंड एलोकेटिंग रिसोर्सेज रिक्वायर्ड टू कैरी आउट अ स्पेसिफिक प्लान. यानी उस ह्यूमन रिसोर्स को अपने काम को पूरा करने के लिए, अपने स्पेसिफिक प्लान को ख़त्म करने के लिए उसको जो अथॉरिटी की ज़रूरत है वो अथॉरिटी उसको प्रोवाइड की जाती है, और जो उसको रिसोर्सेज की डिमांड है, जो उसके रिसोर्सेज नीडेड हैं, उस रिसोर्सेज को हम लोग क्या करते हैं, उसको प्रोवाइड करते हैं. क्योंकि विदाउट रिसोर्सेज वी कैन नॉट डू एनीथिंग. हम कोई चीज़ नहीं कर सकते. हम वी हैव अ प्रॉपर एंड एडिक्वेट रिसोर्सेज टू डू एनी काइंड ऑफ द वर्क. द ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन रिजल्ट इन क्रिएशन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर. ये याद रखिएगा, ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन में जो ऑर्गेनाइजिंग स्टेप्स है ऑफ द मैनेजमेंट, वी कैन क्रिएट द ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर. जैसे मैंने बेसिकली बताया, ऑर्गेनाइजेशन जहाँ दो या दो से अधिक लोग मिलकर एक कॉमन गोल के लिए काम करते हैं, फर्स्ट थिंग. अब उस ऑर्गेनाइजेशन को क्रिएट करने के लिए हमें क्या स्टेप लेना पड़ता है? ऑर्गेनाइजिंग. ऑर्गेनाइजिंग के लिए कितने रिसोर्सेज चाहिए? ह्यूमन रिसोर्स, फिजिकल रिसोर्स एंड फाइनेंशियल रिसोर्स. तो फाइनेंशियल रिसोर्स इज द मनी, फिजिकल रिसोर्स इज द एसेट्स दैट इज द मशीनरी, एंड ह्यूमन रिसोर्स में ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट होता है. सो उसके लिए हमें क्या चाहिए? लोगों को ड्यूटीज अलॉट करना, उनके लिए टास्क अलॉट करना, उनके लिए अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेशनशिप क्रिएट करना, उनसे उनको उनके काम को कंप्लीट करने के लिए, ताकि वो अपना काम कंप्लीट कर सके. कौन? जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, दे विल कंप्लीट देयर वर्क ऑन टाइम विथ लीस्ट ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. उसके लिए उनको प्रॉपर रिसोर्सेज अलॉट करना, क्योंकि अगर उनके पास रिसोर्सेज नहीं होगा तो वो काम नहीं कर पाएंगे. एंड यू कैन सी दैट विद द हेल्प ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस वी ईजली क्रिएट द ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर. हम ईजली एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हैं. ओके, सो आई होप इट इज़ क्लियर फॉर यू वॉट इज ऑर्गेनाइजिंग. द थर्ड स्टेप ऑफ मैनेजमेंट इज अ स्टाफिंग. यू नो वेरी वेल, हमने क्या किया? रिसोर्सेज अवेलेबल कराया और ये डिसाइड किया कि हमारे बिजनेस का ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या होगा. और उससे पहले हमने डिसाइड कर लिया है कि हमें क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, कौन करे. तो बेसिकली स्टाफिंग प्रोसेस का बेसिकली मतलब ये होता है टू रिक्रूट द राइट पर्सन एट राइट प्लेस. सिंपल वे, इन सिंपल टर्म वी कैन से दैट स्टाफिंग इज अ प्रोसेस इन विच वी स्टाफ द पर्सन. स्टाफ का मतलब ये नहीं होता है रिक्रूट अपॉइंट करना. जो आपके पास ह्यूमन रिसोर्सेज हैं उनको राइट जॉब देना एट राइट टाइम. कौन सा बंदा कौन सा काम एक सही टाइम पे कंप्लीट कर सकता है, इट इज़ अ स्टाफिंग. दैट्स वाई स्टाफिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द मैनेजमेंट, बिकॉज इट इज़ अ प्रोसेस ऑफ फिलिंग ऑल पोजिशन इन एन ऑर्गेनाइजेशन. यानी एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी फिलिंग पोस्ट पोजिशन होते हैं उनको फिल करते हैं विथ एडुकेट एंड क्वालिफाइड पर्सनल. यानी जो उस पोस्ट के लिए एडुकेट होता है, क्वालिफाइड होता है, उनको उनके रिक्वायर्ड पोस्ट अलॉट किए जाते हैं. इट इंश्योर डैट राइट पीपल विथ राइट क्वालिफिकेशन आर एम्प्लॉयड एट अ राइट प्लेस. इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. वॉट इज अ स्टाफिंग? स्टाफिंग इंश्योर डैट द राइट पीपल विथ राइट क्वालिफिकेशन एट अ राइट प्लेस. यानी सही बंदा
उसके पास सही क्वालिफिकेशन हो, उसके अकॉर्डिंग उसे एक राइट जॉब मिलनी चाहिए. दिस इज़ ऑल्सो नोन एज अ ह्यूमन रिसोर्स फंक्शन. जैसे मैंने आपको बोला कि ह्यूमन रिसोर्स को कहते हैं ना एडजस्ट करने के लिए, उनको प्रॉपर स्टाफ करने के लिए, उनको प्रॉपर सही जॉब प्रोवाइड करने के लिए हम स्टाफिंग प्रोसेस को अडॉप्ट करते हैं. एज इट इन्वॉल्व एक्टिविटी लाइक अस रिक्रूटमेंट, सेलेक्शन, प्लेसमेंट एंड ट्रेनिंग. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ यू बिकॉज ऑल द टर्म्स आर इंक्लूडेड इन योर सिलेबस. आपको रिक्रूटमेंट भी पढ़ना है, सेलेक्शन भी पढ़ना है, प्लेसमेंट भी पढ़ना है, ट्रेनिंग पढ़ना है. वाई? बिकॉज स्टाफिंग में ये सारी एक्टिविटी इंक्लूड होती है. स्टाफिंग में हम रिक्रूटमेंट करते हैं. रिक्रूटमेंट मतलब मोर टू मोर पीपल इंड्यूस टू अप्लाई फॉर अ जॉब. यानी हम कोई अगर जॉब हमारे पास है, अगर हम किसी को कोई जॉब दे रहे हैं तो फर्स्टली वी हैव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू इंड्यूस द पीपल, इंड्यूस टू द पब्लिक फॉर अप्लाई मोर एंड मोर एप्लीकेंट्स. तो ताकि हमारे पास मोर ऑप्शन हो, तो रिक्रूटमेंट के बेसिस में हम क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए मैक्सिमम एप्लीकेशन डिमांड करते हैं और उन सब का एनालाइज करने के बाद एक सर्टिफाइड एक राइट क्वालिफिकेशन वाले बंदे को सेलेक्ट करते हैं. प्लेसमेंट मतलब उनको जॉब देना. ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की भी बात होती है. स्टाफिंग में ट्रेनिंग देना, ट्रेनिंग आर कैन बी क्लासिफाइड इनटू द टू कैटेगरी, ऑन द जॉब ट्रेनिंग एंड ऑफ द जॉब ट्रेनिंग. एंड डेवलपमेंट, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द डेवलपमेंट, सो वी कैन से दैट परफेक्शन देयर, यू नो वेरी वेल प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट. तो अगर कोई व्यक्ति, कोई भी बंदा हमारे बिजनेस में काम कर रहा है, उसे हम प्रॉपर ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो वी एक्सपेक्ट दैट कि वो डेवलप करे, यानी वो हर काम में परफेक्ट होता रहे. सो स्टाफिंग का एम जो होता है, फर्स्टली वो एम ये होता है टू रिक्रूट द राइट पर्सन विथ राइट क्वालिफिकेशन एट अ राइट प्लेस, एज वेल एज टू कंडक्ट अ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द एम्प्लॉयज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. क्योंकि एंटायरली वो हमारे बिजनेस को ही क्या करेगा, बेनिफिट देगा. ओके, द फोर्थ स्टेप ऑफ मैनेजमेंट, दैट इज़ अ डायरेक्टिंग. अभी तक जो हम काम कर रहे थे उसमें ऑपरेटिंग लेवल का काम नहीं हो रहा था. उसमें अभी तक हम रिसोर्सेज को एलोकेट कर रहे थे और रिसोर्सेज को सही जगह दे रहे थे. इट मीन्स किसी काम को परफॉर्म करने के लिए, ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए वी हैव अ प्रॉपर लेआउट. अगर वो लेआउट सही रहता है सो हम उसको इम्प्लीमेंट अच्छे से करते हैं. तो डायरेक्टिंग इज अ स्टेप्स ऑफ द मैनेजमेंट, जहाँ पर हम अपने प्लान को इम्प्लीमेंट करते हैं. यानी डायरेक्टिंग रेफर्स टू द स्टेप ऑफ द मैनेजमेंट इन विच वी एग्जीक्यूट द प्लान्स एंड पॉलिसीज फ्रेम्ड बाय द प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग एंड रिसोर्स एंड स्टाफिंग. यानी कि जो तीनों स्टेप्स में अगर हमने जो अभी तक सोचा है, जो हमने प्रॉपर रिसोर्सेज एलोकेट किए, ये सब चीज़ें डायरेक्टिंग में क्या करते हैं, ग्राउंड रियलिटी में अप्लाई करते हैं. सो विद द व्हाट इज डायरेक्टिंग, तो डायरेक्टिंग फंक्शन इज रिलेटेड विद द लीडिंग, इन्फ्लुएंसिंग, गाइडिंग, सुपरवाइजिंग एंड मोटिवेटिंग पीपल टूवर्ड्स द अटेनमेंट ऑफ प्लान टारगेट. अब डायरेक्टिंग एक ऐसा फंक्शन है बेसिकली जिसमें हम क्या करते हैं, अपने जो वर्कर्स हैं उनको लीड करते हैं, उनको इन्फ्लुएंस करते हैं, उनको गाइड करते हैं, सुपरवाइज करते हैं और पीपल्स को मोटिवेट करते हैं ताकि वो अपने प्लान टारगेट को ईजिली अचीव कर सकें. दैट्स वाई इट इज़ ऑल्सो नोन एज द एग्जीक्यूटिव फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट. इसे हम लोग एग्जीक्यूटिव फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट भी कहते हैं. इट इज़ कंसर्न विद द एग्जीक्यूशन ऑफ प्लान्स एंड पॉलिसी फ्रेम बाय द टॉप मैनेजमेंट. अगर हम जनरली बात करें तो डायरेक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम अपने जो भी हमने फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट में प्लानिंग किया है, ऑर्गेनाइजिंग किया है, स्टाफिंग किया है, उसको एग्जीक्यूट करते हैं. और इसमें एग्जीक्यूट का मतलब होता है एग्जीक्यूशन ऑफ प्लान एंड पॉलिसी फ्रेम बाय द टॉप मैनेजमेंट. यानी टॉप मैनेजमेंट ने जो प्लान और पॉलिसी बनाई है उसको बेसिकली हम डायरेक्टिंग फंक्शन में ही क्या करते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं. ओके, सो व्हाट इज डायरेक्टिंग, डायरेक्टिंग इज अ फंक्शन इन विच वी डायरेक्ट द पर्सन टू अचीव अ प्री डिटरमाइंड गोल. इन द डायरेक्टिंग फंक्शन वी लीड दिस पर्सन, इन्फ्लुएंसिंग द पर्सन, guiding the person, supervising the person, motivating the person for attaining a planned target. यानी जो goal हमने decide किया उसको achieve करने के लिए हम properly उनको lead करते हैं, यानी उनको monitor करते हैं, उनको guide करते हैं, उनको supervise करते हैं ताकि वो अपने planned target को easily achieve कर सकें. That's why directing is a function in which we execute the layout which are already decided in the
planning, organizing and staffing steps of the management. So I hope it is clear for you what is directing. Now we will move to the last function of the management, that is controlling. So what is controlling? In short way we can say that, you know very well, humne plan kiya, firstly what to do, how to do, when to do, by whom to do, why to do, ye sab cheeze humne decide ki in the process of the first steps of the management, that is a planning. ऑर्गेनाइजिंग में हमने रिसोर्सेज एलोकेट किए, रिसोर्सेज अरेंज किए, एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्रिएट किया कि लोगों की अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होंगी. देयर आफ्टर वी आर टॉकिंग अबाउट द स्टाफिंग, रिक्रूट द राइट पर्सन एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम. उसके बाद हमने ऑर्गेनाइजिंग की बात की, रिसोर्सेज ऑर्गेनाइज किए. सो जब हम प्लान करते हैं और प्लान को जब इम्प्लीमेंट करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हमने जो ऑब्जेक्टिव डिसाइड किया था वो ऑब्जेक्टिव विद इन अ टाइम विद इन अ गिवन रिसोर्सेज कंप्लीट हो जाए. लिसन केयरफुली, जब हम कोई ऑब्जेक्टिव डिसाइड करते हैं, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द प्री डिटरमाइंड ऑब्जेक्टिव, एंड जब हम उसके लिए एक्चुअलिटी ग्राउंड रियलिटी में वर्क करते हैं, तो इट इज़ नॉट सफिशियंट रिसोर्सेज एंड सफिशियंट टाइम टू कम्प्लीट द टास्क ऑन टाइम एज वेल एज विद द लीस्ट ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ द रिसोर्सेज. बेसिकली जब हम डायरेक्टिंग फंक्शन करते हैं तो एक्चुअल प्रॉब्लम वहाँ दिखती है. कि अभी हम जो बात कर रहे थे वो प्रैक्टिकल थ्योरेटिकल दोनों पे बात करते हैं, बट एक्चुअल रियलिटी हमें डायरेक्टिंग में पता चलती है कि किसी भी प्लान को इम्प्लीमेंट करने से, पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने से हमें कितना पॉजिटिव एंड कितना नेगेटिव रिएक्ट देखने को मिल रहा. सो कंट्रोलिंग एक ऐसा फंक्शन है जिसके बेसिक्स से हम अपने जो टारगेट्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनका मेजरमेंट करते हैं. बेसिकली हम ये मेज़र करते हैं कि हमने अपने ऑब्जेक्टिव को कितना कंप्लीट किया है और कितना कंप्लीट नहीं किया. इफ़ वी कंप्लीट ऑल द ऑब्जेक्टिव ऑफ द मैनेजमेंट, सो इट मींस वी सक्सीड. अगर वी कैन नॉट अचीव ऑल द टारगेट्स ऑफ द गोल, सो इट मींस हमें कंट्रोलिंग की ज़रूरत है. बेसिकली कंट्रोलिंग इज़ अप्लाइड वेयर we could not achieve our predetermined target. यानी जब हम अपने predetermined target को achieve नहीं कर पाते हैं तो उस situation में we establish a control over the human resource, physical resource and financial resources. यानी जब हम अपना objective के according अपना goal नहीं achieve कर पाते, जैसे मैंने अपना objective रखा कि we produce the इतना unit इतने time. So basically कंट्रोलिंग का एम ये होता है कि हम जो भी अपना ऑब्जेक्टिव रखे हैं वो कंप्लीट हो जाए. अगर कंप्लीट नहीं हुआ है देन वी आर मूविंग टू द कंट्रोलिंग. ओके, सो कंट्रोलिंग इज अप्लाइड वेयर व्हेन वी कुड नॉट कंप्लीट आवर ऑब्जेक्टिव विद प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड. सो व्हाट इज कंट्रोलिंग, लेट्स वी डिस्कस इट. कंट्रोलिंग इज अ फंक्शन इंश्योर दैट द एक्टिविटीज आर कैरिड आउट इन द अकॉर्डिंग विद द टारगेट सेट्स. यानी जो हमने एक्टिविटी की है वो टारगेट के अकॉर्डिंग की, ये इंश्योर करता है कंट्रोलिंग. द टास्क ऑफ कंट्रोलिंग इन्वॉल्व्स एस्टैब्लिश स्टैंडर्ड्स. यानी कि हम कंट्रोलिंग में क्या करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिसाइड द स्टैंडर्ड कि हमें जो काम करना था उसके स्टैंडर्ड्स क्या थे, यानी हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था. मेजरिंग परफॉर्मेंस, हम अपनी एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं कि हमने स्टैंडर्ड के अगेंस्ट कितना काम किया. एंड देयर आफ्टर वी कंपेयर द एक्चुअल परफॉर्मेंस विद स्टैंडर्ड्स. यानी हम अपने एक्चुअल परफॉर्मेंस को अपने स्टैंडर्ड से कंपेयर करते हैं कि हमने जो अपना स्टैंडर्ड तय किया था, जो सपोज वी डिसाइड आवर स्टैंडर्ड इज 1000 यूनिट पर डे, बट एक्चुअलिटी में वी प्रोड्यूस ओनली 900 यूनिट्स पर डे, इट मींस हम अपने स्टैंडर्ड से पीछे चल रहे हैं. कितने पीछे चल रहे हैं, दैट इज 100 यूनिट्स. सो यहाँ पर कंट्रोलिंग की ज़रूरत है. एंड देयर आफ्टर वी टेकिंग अ करेक्टिव एक्शन, हम उसके लिए करेक्टिव एक्शन फाइंड आउट करते हैं कि अगर हमने अपने प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड को कंप्लीट नहीं किया है, सो विद द हेल्प ऑफ द कंट्रोलिंग प्रोसेस वी टेक अ करेक्टिव एक्शन अगेंस्ट द डेविएशंस. डेविएशन मींस द एक्चुअल स्टैंडर्ड माइनस द एक्चुअल परफॉर्मेंस. स्टैंडर्ड इज 1000 यूनिट पर डे एंड एक्चुअल परफॉर्मेंस इज 900 यूनिट्स पर डे. सो दैट्स व्हाई अभी भी हम अपने टारगेट से 100 यूनिट्स पीछे चल रहे हैं. ओके, सो व्हाट इज कंट्रोलिंग. कंट्रोलिंग इज अ प्रोसेस व्हिच इंश्योर दैट the activities are carried out in the accordance with the target set. The task of controlling involves establishing a standard, measuring performance, comparing with the standard and comparing actual performance with the standard, analyzing deviations,
एंड टेकिंग करेक्टिव एक्शन. टेकिंग करेक्टिव एक्शन का मतलब क्या होता है कि हम ऐसा क्यों हो रहा है कि हम 100 यूनिट्स पर डे कम प्रोड्यूस कर रहे हैं, क्या ऐसा तो नहीं है सॉरी ऐसा तो नहीं है कि हमारे पास रिसोर्सेज की कमी हो, ऐसा तो नहीं है कि हमारे पास जो फिजिकल रिसोर्स हो यानी इट मीन्स मशीनरी अवेलेबल हो वो उतनी कम्पीट ना हो. सो दैट्स वाई कंट्रोलिंग इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एवरी मैनेजर. इसमें हम लोग बहुत सारी चीज़ें डिस्कस भी करते हैं बेसिकली, जैसे इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट दी MBE मैनेजमेंट बाई एक्सेप्शन एंड क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल. सो यू कैन सी दैट वी डिस्कस्ड वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ द फर्स्ट चैप्टर, दैट इज द नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट, दैट इज अ प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोल. ओके, सो एट द एंड ऑफ टुडेज वीडियो लेट्स वी मूव टू द डिफरेंस बिटवीन द टॉप लेवल, मिडिल लेवल एंड लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट, बिकॉज इन द लास्ट वीडियो वी डिस्कस इट ऑलरेडी, बट फॉर द रिविजन पर्पज इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो लेट्स वी मूव टू द डिफरेंस बिटवीन द टॉप लेवल, मिडिल लेवल एंड लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट. मिडिल लेवल इट कवर्स इंटरमीडिएट रेंज एंड सुपरवाइजर इट इज कंसर्न विद द शॉर्ट पीरियड. देखो इसको मैं समझाने के लिए आपके सामने एक एग्जाम्पल देता हूँ कि जो टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट होता है उसका जो स्पैन होता है, कंट्रोल हो जाता है, वो काफ़ी ज़्यादा होता है और उसके पास टाइम भी ज़्यादा होता है. मिडिल लेवल मैन के बाद रेंज भी कम होता है, कंट्रोल कम लोगों के होता है और उनका पीरियड जो होता है इंटरमीडिएट होता है, मतलब ना टॉप लेवल से ज़्यादा होता है ना सुपरवाइजर लेवल से कम होता है. और सुपरवाइजर लेवल की बात करें तो इट्स कंसर्न विद द शॉर्ट पीरियड. सुपरवाइजर लेवल बहुत ही शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए हायर होते हैं अगर उनकी एफिशिएंसी अच्छी होती है. सो यही विल दे विल कंटिन्यू विद द बिजनेस. स्किल की बात करें तो टॉप लेवल मैनेजमेंट रिक्वायर्स अ क्रिएटिव स्किल, वेयर इज अ मिडिल लेवल मैनेजमेंट रिक्वायर्स अ परसुएसिव स्किल एंड सुपरवाइजर लेवल इज कंसर्न विद द ऑपरेटिव स्किल. यानी टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट को क्रिएटिव होना चाहिए, इनोवेटिव होना चाहिए. मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट को परसुएसिव होना चाहिए, परसुएसिव मतलब दूसरों से काम निकालने की स्किल होनी चाहिए, और सुपरवाइजर लेवल को काम करने की स्किल होनी चाहिए. इवेल्युएशन की बात करें तो टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट इट इज़ डिफिकल्ट टू इवेल्युएट इट्स अचीवमेंट. मतलब अगर हम टॉप लेवल मैनेजमेंट की बात करें तो ये डिफ़िकल्ट होता है इनके अचीवमेंट को फाइंड आउट करना कि टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट ने अपना अचीवमेंट, अपना गोल अचीव किया कि नहीं किया. बट इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट तो इट इज़ लेस डिफिकल्ट टू इवेल्युएट इट्स परफॉर्मेंस. यहाँ थोड़ा डिफिकल्ट करना, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता, बट हाँ लेस डिफिकल्ट ज़रूर होता है. और सुपरवाइजर लेवल इट इज़ ईजी टू इवेल्युएट इट्स परफॉर्मेंस. सुपरवाइजर लेवल तो ऑपरेटिव लेवल के होते हैं तो उनको अपना आपको इवेल्युएट करना आसान होता है. नेक्स्ट इज नंबर ऑफ पर्सन. सो टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट इन्वॉल्व्स अ फ्यू पर्सन, मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट इन्वॉल्व्स अ मॉडरेट नंबर ऑफ पर्सन एंड सुपरवाइजर लेवल इज कंसर्न विद अ लार्ज नंबर ऑफ पर्सन. यानी टॉप लेवल में कुछ ही लोगों के हाथ, कुछ ही लोग ही कंपनी के सीईओ होते हैं, प्रेसिडेंट होते हैं, चेयरमैन होते हैं, डायरेक्टर होते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते हैं. ऐसा नहीं कि सब लोग बन जाते हैं, नहीं ना. तो टॉप लेवल मैनेजमेंट में कुछ ही लोग आते हैं, मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट में भी मॉडरेट लोग आते हैं, यानी प्रोडक्शन मैनेजमेंट, सेल्स मैनेजर, फाइनेंस मैनेजर, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर. लेकिन अगर हम बात करें सुपरवाइजरी लेवल की तो इट इज़ कंसर्न विद अ लार्ज नंबर ऑफ पर्सन. लार्ज में इसमें बहुत लोग होते हैं, यानी जो काम जमीनी स्तर पर काम को करते हैं ना, जो दे आर एक्चुअल ऑपरेटर, जो कि टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट की गोल को, ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए काम करते हैं, दे कॉल्ड अ सुपरवाइजरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट. तो सुपरवाइजरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट का जो कंसर्न होता है वो होता है लार्ज नंबर ऑफ पर्सन, ज़्यादा लोग होते हैं. उन ज़्यादा लोगों को कुछ लोग, जैसे अगर 100 लोग हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन में 100 एम्प्लॉइज़ हैं तो दे आर रिलेटेड टू द सुपरवाइजर लेवल. और 100 लोगों को कंट्रोल करने के लिए 10 लोग बनाए गए, दे विल बी नोन एज अ मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट. और 10 लोगों को कंट्रोल करने के लिए 2 लोग बनाए गए, दैट इज़ द टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट. इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट बेसिस ऑफ द डिफरेंस, दैट इज़ अ फॉर्मल पॉलिसी फॉर्मुलेशन. द फॉर्मली फॉर्मुलेशन इट इज़ कंसर्न विद द फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसी टू अ ग्रेटर एक्सटेंट. टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट का जो कंसर्न होता है वो होता है पॉलिसी को फॉर्मुलेट करने से. यानी उनका मेन फोकस होता है कि पॉलिसी को कैसे क्रिएट किया जाए, पॉलिसी कैसी हो, बिकॉज दे आर द जनरेटर ऑफ द पॉलिसी एंड द ऑब्जेक्टिव. यानी टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट ही पॉलिसी डिसाइड करते हैं कि हमें काम कैसे करना है, एंड दे ऑल्सो डिसाइड अबाउट द ऑब्जेक्टिव ऑफ द मैनेजमेंट.
दो काम डिसाइड करना पड़ता है टॉप लेवल को, ऑब्जेक्टिव क्या होगा ऑर्गेनाइजेशन का और किस पॉलिसी पे काम किया जाएगा। मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट उस पॉलिसी के फॉर्मुलेशन पे वर्क करता है, मॉडल पूरी तरह से नहीं लेकिन हाँ उस पॉलिसी और ऑब्जेक्टिव को किस तरह से अप्लाई करना है। यानी मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट इज थिंकिंग अबाउट द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द पॉलिसी एज वेल एज द ऑब्जेक्टिव, ताकि हम ऐसी पॉलिसी अडॉप्ट अप्लाई करें ताकि हम अपने गोल को इजिली अचीव कर सके। अब यू आर टॉकिंग अबाउट सुपरवाइजरी लेवल, तो उनका काम होता है पॉलिसी को फॉर्मुलेट ना करके बल्कि पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना। टॉप लेवल पॉलिसी फॉर्मुलेट करता है, मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट उस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए ऑप्शन देखता है, और सुपरवाइजर लेवल मिडिल लेवल के थ्रू मिलने वाले इंस्ट्रक्शन की हेल्प से उस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करके ऑब्जेक्टिव को अचीव करने की कोशिश करता है। द लास्ट